ناظرین السلام علیکم، آپ کی محبتوں اور چاہتوں کے ساتھ لیاقت نواز ملک آج کا تبصرہ میں حاضر خدمت ہے۔ آج ہمارے مہمان بیرسٹر عتیق ملک صاحب ہیں۔ بیرسٹر عتیق ملک پاکستان کی سیاست پہ ایک بھرپور تجزیہ پیش کرتے ہیں، آج ان سے بات چیت کریں گے۔ اور اس کے علاوہ جو اونٹاریو میں الیکشن ہونے والے ہیں جون میں، ان کے متعلق بھی بات چیت کی جائے گی۔ ہمارے ساتھ رہیے گا، شکریہ۔ جی ملک صاحب السلام علیکم۔ ملک صاحب بہت شکریہ آپ ہمارے پاس تشریف لائے۔ ملک صاحب، جو پاکستان کی جو موجودہ سیاسی صورتحال ہے، جس میں میاں صاحب کے بیانیے کی بڑا ذکر ہوتا ہے، میاں صاحب آج کل یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جو کارکن ہیں ان کی کال کا انتظار کریں، تو وہ کس کال کی بات کر رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پاکستان کی سیاست پہ آپ بات کرنا، میں تو سم ٹائم یہ سوچتا ہوں کہ شاید وہاں پہ، دیکھیں بات یہ ہے کہ کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی جو ہے، اس کا ایک سیٹ رول ہے کہ وہ ایک سیاسی سوچ کو اور فکر کو آگے رکھتے ہوئے عوام کو اپنی طرف مائل کرے کہ وہ انہیں ووٹ دیں اور وہ اس حکومت میں آئیں، اور حکومت میں آ کے جو بھی ان کا ایک منشور ہے، جو مینیفیسٹو وہ دے رہے ہیں، اس کو وہ امپلیمنٹ کر سکیں۔ لیکن عجیب صورتحال ہے کہ پاکستان میں اس وقت بشمول میاں نواز شریف کے، کوئی پارٹی جو ہے وہ ایسی نظر نہیں آتی کہ جو اپنے کوئی کنکریٹ مینیفیسٹو کی بات کرے، اور کوئی جو ہے وہ اپوزیشن میں ہے تو وہ حکومت کی چیزوں کو جو ہے وہ نشاندہی کرے، جہاں جہاں انہوں نے چیزیں جو ہیں وہ ڈلیور نہیں کی ہیں۔ اسی طرح سے اب میاں صاحب کا جو یہ سارا جو کیمپین ہے، جو کہ وہ پیناما ٹرائل سے شروع ہوئی اور اب نیب میں جو ہے وہ ان کی جو کاروائی چل رہی ہے، میاں صاحب تحریک عدل کی بات کرتے ہیں، ووٹ کے تقدس کی بات کرتے ہیں، بہت اچھی بات ہے یہ۔ اگر ان کو دیکھا جائے تو وہ اپنا جو بیانیہ لے کے پبلک میں آئے ہیں، اور وہ جو جس کا انہوں نے برملا اس بات کا اظہار کیا کہ مجھے اس بیانیے پہ جو میرا میں لے کے چل رہا ہوں، اس پہ تنقید کرنے والے آج دیکھیں کہ میں کہاں کھڑا ہوں، عوام میرے ساتھ ہیں، عوام نے میرے بیانیے کو جو ہے وہ پسند کیا ہے، اور وہ میرے بیانیے کی سپورٹ میں جو ہے وہ آج لوگ جو ہیں وہ، میں جہاں بھی جاتا ہوں وہاں لوگ جو ہیں وہ کھینچے چلے آتے ہیں۔ وہ بیانیہ ہے کیا؟ وہ بیانیہ جو ہے وہ ان کے نزدیک یہ ہے کہ ہماری جو حکومت ہے اس کو غیر قانونی طریقے سے اور بے وجہ جو ہے وہ مجھے اپنے عہدے سے ہٹایا گیا ہے۔ اچھا، اب یہ ان کا بیانیہ ہے، اور اب اسی بات پہ چونکہ اب کنکلوژن کی طرف جا رہا ہے وہ نیب کی جو کورٹ پروسیڈنگز ہیں، اس میں اب چونکہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کے بیانیے کو پذیرائی ملی ہے اور وہ ایک اپنے آپ کو انوسنٹ ظاہر کرنے میں کامیاب ہیں، اب وہ یہ چاہتے ہیں کہ کورٹ کا نتیجہ اگر ان کے خلاف آتا ہے تو پہلے سے گراؤنڈ اس قدر ہموار ہو کہ میرے خلاف جو اگر نتیجہ آئے اس کو میرٹ پہ نہ لیا جائے، بلکہ اس کو جو ہے وہ شک کی نظر سے دیکھا جائے۔ اور یقیناً اگر ان کے خلاف نتیجہ آتا ہے تو لا محالہ وہ پبلک میں تو نہیں ہوں گے، پھر تو وہ جو ہے وہ کہیں اور ہوں گے، اور وہ جو کہیں اور ہوں گے وہاں سے ان کی آواز جو ہے پبلک تک اس طرح سے تو نہیں پہنچ سکے گی۔ لہٰذا وہ اس ساری اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنا جو کیمپین کا فوکس کیے ہوئے ہیں وہ یہی ہے کہ اس کا نتیجہ جو بھی آئے، اگر تو حق میں آتا ہے پھر تو بات ہی ختم ہے، اور اگر حق میں نہیں آتا تو پہلے سے میں اتنا عوام کے اندر جو ہے وہ اپنے بیانیے کو پینیٹریٹ کر دوں، اور اس میں اتنی جو ہے وہ اپنے کارکن کو چارج کر دوں کہ میں کہیں بھی چلا جاؤں، اگر کل کو میں جیل میں جاتا ہوں تو میری آواز جو ہے وہ، اگر کارکنوں کے پاس میں کوئی پیغام بھیجوں تو وہ میرے پیغام کو جو ہے آگے لے کے بڑھیں، اور مسلم لیگ نون کی حکومت کو، مسلم لیگ نون کو جو ہے وہ ووٹ دیں۔
लेकिन प्रॉब्लम ये है कि जब वो ये बात करते हैं कि वोट का तकद्दस मजरू हुआ है, अदल कायम नहीं हुआ, मखसूस एजेंडे की बुनियाद पर उनकी हुकूमत को से उनको रुख्सत किया गया, तो मैं ये समझता हूँ कि वो चीज़ काउंटर उस वक्त होती कि जब वो जिन पे उंगलियाँ उठा रहे हैं वो अपनी पोजीशन को इस कदर मुस्तहकम किए होते और इस तरफ इस कदर शफाफियत से वो आगे बढ़ रहे होते कि आवाम जो हैं वो मियाँ साहब की बात न सुनती। मैं ये देखता हूँ कि अगर तो उनका इशारा अदलिया की तरफ है तो अदलिया में मैं ये देखता हूँ कि मेरे मुल्क के अंदर 18 लाख के करीब जो हैं वो मुकदमात जो हैं वो इंतजार में पड़े हैं। हाँ जी। और दूसरी तरफ जो है सो मोटो जो है केसेस उनकी तादाद में आए रोज अजाफा होता जा रहा है। बिल्कुल। और हद ये है कि अब यहां तक कि अब जो है वो केसेस जो हैं अदालतों में हैं, अदालतों में चलने वाले केसेस पर भी चीफ जस्टिस जो हैं वो ये कह रहे हैं कि हम इस पे सुमोटो लेंगे। न सिर्फ यहां तक बल्कि जो है वो चीफ जस्टिस जो हैं वो आप देखते हैं कि वो आज जो है वो कराची की साहिली समुंदर पे गए अपनी मिसेस के साथ और आवाम में घुल मिल गए और पूरी कवरेज दी जा रही है उनको। आज वो फलां हॉस्पिटल में गए, उन्होंने मुआयना किया, आज उन्होंने बाई एयर जो है पीआईए की फ्लाइट से सफर किया। देखें बात यह है कि जजिस का किरदार ये नहीं है, तो इसलिए मैं ये समझता हूं कि इन चीजों की वजह से मियां साहब के बयानिए को उनके कारकुन जो हैं वो अब मानने पे मजबूर हो रहे हैं। अब दूसरी तरफ नामालूम हाथों की बात की जाती है जो कि हमारे पॉलिटिक्स में एक बहुत बड़ा, हर कोई कहता है जी कि ये नामालूम हाथ हैं, ये नामालूम हाथ हैं। कौन नामालूम हाथ है? उनको कोई जो है उसमें किसी में ये जुरत नहीं है कि उनका नाम ले सके। लेकिन हालात कैसे हैं? हालात बताते हैं, बोलते हैं कि बलूचिस्तान में चीफ मिनिस्टर की तब्दीली हो रही है। किस मुनज़्ज़म तरीके से हुई? आखिर कोई तो फोर्स है उसके पीछे, पार्टी तो कोई नज़र नहीं आ रही है। चेयरमैन सेनेट का इंतखाब आता है, सेनेटर्स का इंतखाब आता है, पार्टी कोई नज़र नहीं आती है, लेकिन बड़े मुनज़्ज़म तरीके से सारी जमातें जो हैं वो चेयरमैन को वोट देने पे आ गई। रातों रात जो है बलूचिस्तान में एक नई पार्टी का आता है, किसी टेलीविज़न के चैनल को ऑफ एयर किया जाता है। इंफॉर्मेशन मिनिस्टर कहती हैं कि हमने नहीं किया, इसको खोलें। पैमरा कहता है हमने नहीं किया, इसको खोलें। उसके बावजूद चैनल आपका नहीं खुलता। तो ये जो चीज़ें हैं मियां साहब के बयानिए को मैं समझता हूँ आगे बढ़ाने में ये चीज़ें ज़्यादा मुआवन हैं। लेकिन मलिक साहब देखें, वो जब वोट के तकद्दस की बात आती है, किस वोट की आप बात करते हैं? जो प्राइम मिनिस्टर है 4.5 साल, वो 6 मरतबा पार्लियामेंट में आया, उसको किसने मुंतखब किया? उसको वो लोगों ने मुंतखब किया है उनके मसाइल हल करने के लिए। तो कौन से मसाइल हल हुए हैं? मेट्रो बन गई, कुछ सड़कें बन गई, आम लोगों के जो मसाइल हैं तालीम सेहत, क्या उनमें कोई बेहतरी आई? अभी एक सेक्रेटरी साहब ये कहते हैं कि वो नवाज शरीफ साहब के पास गए, शहबाज शरीफ साहब के पास गए और वासा के मुताबिक बात की कि पानी का बड़ा मसला है, ये पानी का मसला हल किया जाए और इस पर कुछ थोड़ा बहुत खर्च करें। तो चीफ मिनिस्टर साहब ने कहा कि मैं इतना पैसा ज़मीन में दफन कर दूं? मैंने तो वो दिखाना है जो दुनिया देखे। ये तो इनकी पॉलिसियां हैं, क्या कहते हैं आप? देखें बात ये है कि जैसे मैंने शुरू में ये बात की कि अगर तो सियासत हो नज़रियाती जी जी असूली, तो फिर इन चीज़ों की कोई हैसियत नहीं है। लेकिन अगर आपकी सियासत किसी नज़रिए पर मबनी नहीं है
तो फिर आप ऐसे काम करेंगे, ऐसे प्रोजेक्ट शुरू करेंगे कि जहां पर कौमी मफाद का ख्याल कम होगा, तवज्जो इस बात पे होगी कि कैसे आप जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा वोट इकट्ठे कर सकते हैं, कैसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को अपने साथ मिला सकते हैं। तो यही बदकिस्मती है। वोट का तकद्दस देखें, वोट का तकद्दस जो है वो हर दौर में पामाल हुआ है। अगर ये कहा जाए कि वोट का तकद्दस अदलिया ने पामाल किया है तो मैं इससे मुत्तफिक नहीं हूँ। वोट का तकद्दस सियासतदानों ने खुद पामाल किया है, इसलिए कि जब उन्होंने ये कहना शुरू किया कि हम आपको नालियां बना के देंगे, हम आपको सड़कें बना के देंगे, हम जो है वो आपके मसाइल जो आपकी जो जाती मसाइल है, कौमी नहीं जाती मसाइल जो है, अगर कोई मामला पड़ेगा तो हम आपके साथ खड़े होंगे। जब आप जो है अपनी सियासत का मयार इतना नीचे ले गए हैं तो फिर किसी ने तो ये तकद्दस तो आपने पामाल किया ना, सियासतदानों ने पामाल किया। पब्लिक जो है वो आज भी अपने वोट का तकद्दस बरकरार रख सकती है और उसमें इतनी सख्त है, वो फैसला दे सकती है, लेकिन आप लोगों ने पब्लिक के इर्द गिर्द जो है वो हसार इतने ऊंचे खड़े कर दिए हैं कि उनको सही आवाज़ ना तो उनके कानून में आप पढ़ने देते हैं और ना उनकी सोच को जो है वो सही डायरेक्शन में, सही समत में आप पनपने देते हैं। तो फिर वोट का तकद्दस तो आपने पामाल किया, इसके जिम्मेदार आप हैं। बिल्कुल बिल्कुल आप ठीक कहते हैं, लेकिन जब ये कहा जाए ना मत के जमहूरियत, कौन सी जमहूरियत की बात करते हैं आप, क्या आप इसको जमहूरियत कहते हैं? जब आप पे मसाइल आते हैं तो आप पार्लियामेंट को तकद्दस देना शुरू कर देते हैं, और जब पार्लियामेंट जो है जब आप ठीक होते हैं तो फिर पार्लियामेंट को भूल जाते हैं। बहरहाल मर साहब, हम ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद वापस आते हैं और फिर दोबारा बातचीत शुरू करते हैं। नाज़रीन हमारे साथ रहिएगा, ब्रेक के बाद बैरिस्टर अतीक मलिक के साथ दोबारा बातचीत शुरू करेंगे। शुक्रिया नाज़रीन, बहुत शुक्रिया आप हमारे साथ रहे एक मरतबा फिर बैरिस्टर अतीक मलिक साहब के साथ। जी बैरिस्टर साहब, बैरिस्टर साहब तहरीक इंसाफ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और किसी हद तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, दोनों ने मेंबरशिप जो है ड्राइव शुरू कर दी है, और मैं समझता हूँ कि इमरान ख़ान साहब की जो मेंबरशिप ड्राइव है वो ज़्यादा कामयाब जा रही है, क्योंकि उन्होंने सिंध के भी दौरे किए और अब वो पंजाब का दौरा कर रहे हैं, और उन्होंने 29 अप्रैल को मीनार पाकिस्तान पे शायद जी हाँ उन्होंने जलसे का ऐलान किया है। तो आप ये सियासत को किस तरफ जाता देख रहे हैं, ये इलेक्शन की जो क्या इलेक्शन टाइम पे होंगे, क्योंकि अभी तक हल्का बंदियों पे भी बाज़ इतराज़ात आ रहे हैं और बाज़ लोग ये कहते हैं कि हो सकता है 2-3 महीने, और ये बात चली भी है 2-3 महीने जो हैं इलेक्शन पोस्टपोन हो जाए। दूसरी तरफ मियाँ साहब ये कहते हैं कि जनाब जब तक इलेक्शन नहीं होते उस वक्त तक नैब को मुअत्तल कर दिया जाए। तो ये क्या सिनेरियो बन रहा है? देखें, जहाँ तक तो इंतखाबात की मुलतवी होने का तासर है, फ़र्ज़ किया इलेक्शन जो है मुलतवी होते हैं तो इसका फ़ायदा किसको पहुँचेगा? देखें ना, जो अगर इंतखाबात को मुलतवी किया जाता है तो उनको मुलतवी जो है वो करने में आखिर जो है वो सियासी पार्टियों की कंसेंट तो किसी तरीके से आएगी ना। बस साहब, मैं इस बात पे थोड़ा सा मैं दूंगा कि जब से इलेक्शन होने शुरू हुए हैं, जो पार्टी एक दफ़ा हुकूमत करती है 4 साल या 5 साल या 2 साल, वो दूसरी मरतबा इलेक्शन में इलेक्ट नहीं होती। अब मेरी बात समझ रहे हैं? नहीं, देखें आपकी बात मैं समझ रहा हूँ, और मैं ये कहता हूँ कि मासवाए एक इंतखाब के जो कि पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी, सिर्फ उसने अपना टेनोर जो है वो पूरा किया था जी,
और उस टेनोर के पूरा होने में भी बहुत सारे उतार चढ़ाव आए, और अब ये दूसरी हुकूमत जो है ये अपना टेनोर पूरा कर रही है तो इसमें भी बहुत सारे उतार चढ़ाव हैं। इसका भी एक प्राइम मिनिस्टर जा चुका, साबक दौर में पीपल्स पार्टी का जो है उसमें भी उसका प्राइम मिनिस्टर जो है वो जा चुका था एक। कभी भी पाकिस्तान में पार्टियों को जो है वो हुकूमतों को पूरा टेनोर नहीं करने दिया गया और उनको घर भेजा गया, और मैं समझता हूँ कि पीपल्स पार्टी की हुकूमत या मुस्लिम लीग की हुकूमत जो अब चल रही है, अगर मैं ये कहूँ कि इसको रैशनल होके अगर कहें, प्रैक्टिकली देखें, तो इन हुकूमतों को अपना टेनोर पूरा नहीं करने दिया गया। इसलिए नहीं करने दिया गया कि जो एक आज़ाद माहौल होता है जब वो मयसर नहीं होगा तो आप क्या काम करते हैं उसमें, एक। दूसरी बात यह कि जो लोग अगर ऐसे हालात पैदा करते हैं तो यकीनन उनकी कोशिश यही होगी कि वो आइंदा ये कामयाबी की तरफ ना जाएं, और वो उसके लिए अपनी प्लानिंग जो उनकी है वो करते हैं। इसलिए आप बिल्कुल सही कहते हैं कि पाकिस्तान की तारीख में ऐसा सामने नहीं आया कि अगर एक हुकूमत गई है तो वो दोबारा भी वापस आ जाए, वो फिर नेक्स्ट जी हाँ टर्म में ही आएगी, उससे पहले नहीं आती। जी जी। अच्छा, अब जो है मौजूदा हालात जो है अगर उनका हम एनालिसिस करें, गो के मैं समझता हूँ कि अभी टाइम जो है इस उसमें अभी वक्त है, कोई अभी हम उसमें कोई मुदल्लल या कोई ऐसा तजिया नहीं कर सकते कि जिसकी बुनियाद पर हम कह सकें कि कौन सी पार्टी आपको विनर नज़र आ रही है। उसकी वजूहात ये हैं कि अभी देखें, एक तो मियाँ साहब का ये जो नैब के केसेस हैं इसका फैसला आएगा, और यकीनन उस फैसले के भी असरात मुरतब होंगे, माइनस उनके लिए नेगेटिव होते हैं, पॉजिटिव होते हैं, जो भी हैं होंगे ज़रूर। दूसरा ये है कि अभी हुकूमत कायम है, अभी इसके कुछ हफ्ते बाकी हैं, और जब इस हुकूमत ने अपने फारग होना है तो उसके बाद का जो है वो नेक्स्ट एक या दो वीक जो होंगे वो बड़े इम्पॉर्टेंट होंगे कि जब जो है वो कोई किसी पे कोई सियासी तौर पे जो है वो हुकूमत का बोझ नहीं होगा तो लोग जो है वो समझेंगे कि वो अपने फैसले कर सकते हैं, वो अब जो उड़ाने भरने वाले हैं उनका पता चलेगा कि कितनी उड़ाने भरी जा रही हैं। शुरू हो चुकी हैं उड़ाने, उड़ाने जो हैं वो शुरू हो चुकी हैं, तो इसलिए बहुत सारी चीज़ें हैं। लेकिन अगर हम ग्राउंड पर देखें, सियासी जो तहरीक इस वक्त है पाकिस्तान के अंदर, तो उसमें सबसे पहले तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है उसकी जहां भी उन्होंने जलसे किए हैं, हाँ वो केपीपी में किए हैं या उन्होंने पंजाब में किए हैं, तो मैं समझता हूं कि उनकी मकबूलियत बरकरार है। मलिक साहब, वो मकबूलियत जो है ना जी, वो उनकी हुकूमत है ना। नहीं, मैं वही बात कर रहा हूँ कि मैं आज तक की बात कर रहा हूँ। मैं तो पहले ही कह चुका हूँ कि पता कुछ जब चलेगा जब ये हुकूमतें ख़त्म होंगी। बिल्कुल। लेकिन आज के वक्त में उनकी मकबूलियत कायम है, लेकिन उसके जो उनके कंपेटिटर हैं, और उन कंपेटिटर में अगर हम एनालिसिस करें तो पंजाब में जिसने ये फैसला करना है कि किस पार्टी ने अक्सरियत लेनी है, क्योंकि सीटें उसकी ज़्यादा हैं, केपीके और पंजाब, अब इन दोनों सूबों में तहरीक इंसाफ जो है उसने अपना बहुत ज़्यादा वोट बैंक जो है बढ़ाया, और लोग जो हैं उसकी तरफ कशां कशां चले जाते नज़र आ रहे हैं, मायल हो रहे हैं, मायल हो रहे हैं। और उसमें अगर यही रफ्तार रहती है जो तहरीक इंसाफ की अब इस वक्त उड़ान है, तो ऑब्वियसली फिर हम देखते हैं कि उसका पलड़ा भारी नज़र आता है। तीसरी ताकत जो है वो आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बात करते हैं, कहने को तो देखें जरदारी साहब ने फिर कहा है कि हम आपको पंजाब में चीफ मिनिस्टरशिप नहीं लेने देंगे, गो के कहा उन्होंने मियां नवाज शरीफ को है, जवाब इमरान खान दे रहे हैं जरदारी साहब की इस बात का, लेकिन चलें, मुझे इस मंतक की समझ नहीं आई, लेकिन चलें ठीक है। लेकिन मैं ये कहता हूँ कि वो किस बुनियाद पे जो है वो ये बात कहते हैं कि हम आपको चीफ मिनिस्टरशिप नहीं लेने देंगे। मेरा ख्याल है कि उनकी बात में अगर ये है कि हम उनको नहीं बनने देंगे,
हम अपनी बात भी नहीं करते कि हम बनेंगे या नहीं बनेंगे, आजाद बन जाएगा वो, ठीक है फिर तो मुझे जो है वो उनकी, लेकिन अगर उनकी बात ये हो कि हम इनको नहीं बनने देंगे, चीफ मिनिस्टर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का आएगा, तो फिर मुझे ज़रा थोड़ा सा यहाँ पे ब्रेक लेके कुछ सोचना पड़ता है कि कहाँ कहाँ से ये इनको सपोर्ट ना, लेकिन उन्होंने तो ये कहा है ना कि नहीं, उनका नहीं बनने देंगे, ठीक है। तो मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो इस वक्त तक जो मुझे नज़र आ रही हैं वो डिफेंसिव है, और वो अपना एक जो है वो रोल सेट कर चुके हैं कि आने वाले इलेक्शन में हमारा रोल जो है वो एक प्रेशर ग्रुप के तौर पे आएगा सामने। कोई पार्टी जो है वो अपनी मर्जी से आज़ादाना अपने मेंबरान के सर पे गवर्नमेंट जो है वो फॉर्म करने की पोजीशन में नहीं आएगा, हंग पार्लियामेंट हो। ऐसी सूरत में क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का इस वक्त सिंध में तो अभी तक कायम है, अभी तक तो कायम है, ठीक है, बाकी सूरत हाल भी उसकी नहीं बदली है, तो अगर वो अपनी सिंध से सीटें लेते हैं और पंजाब से भी कुछ सीटें उनकी निकल आती हैं तो यकीनन वो एक ग्रुप तो सामने आएंगे जी। लेकिन अगर आप बात करें फ्रंट रनर्स की, तो फ्रंट रनर्स में इस वक्त जो है मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान ये तहरीक इंसाफ मुस्लिम लीग को बहुत टफ टाइम दे रही है, और उसके कारकुन जो हैं वो फुली चार्ज हैं, उनका जो अपना बयानिया है और उनकी जो चीज़ें हैं वो पब्लिक में इस वक्त मजबूती से जो है वो आगे बढ़ रही हैं। और फिर दूसरी सबसे बड़ी बात, पब्लिक के अलावा जो इलेक्टेबल्स हैं, क्योंकि पाकिस्तान की सियासत हमेशा इलेक्टेबल्स के गिर्द घूमी है, इलेक्टेबल्स जो हैं वो इस वक्त तहरीक इंसाफ की तरफ जो है माइल नज़र आ रहे हैं, और वो ये समझते हैं कि आने वाला वक्त जो है तहरीक इंसाफ का है, और सियासत में एक बहुत बड़ी सपोर्ट होती है अगर आपका जो है वो परसेप्शन इस तरह इलेक्शन से पहले कायम हो जाए। लेकिन वो ये है कि अगर इलेक्टेबल्स, जैसे मिसाल के तौर पर कोई एक एक इलाका है, कोई एक हल्का है, उसमें इलेक्टेबल्स आते हैं, लेकिन उन इलेक्टेबल्स क्या इस शर्त पे आ रहे हैं कि वो दोबारा उस पार्टी का टिकट देंगे? लेकिन उस पार्टी के अपने लोग भी हैं जिन्होंने इतना साल पार्टी के लिए काम किया, वो पीछे बैठे रहे इसलिए कि जनाब जब इलेक्शन आएंगे तो हमें टिकट मिलेगा, उनको साइड डाउन कर दिया जाएगा और जो नए आने वाले हैं उनको टिकट दिया जाएगा, तो क्या उससे पार्टी पोजीशन पे फ़र्क नहीं पड़ेगा? देखें लेख साहब, बात यह है कि मैं समझता हूँ कि सियासी पार्टियाँ जो हैं वो इक्तदार में आने के लिए बनती हैं, बिल्कुल ठीक है, वो कि तबलीगी मरकज़ तो है नहीं। अब आप अगर तहरीक इंसाफ के हवाले से बात करें, इसमें कोई शक नहीं कि तहरीक इंसाफ जो है जिसकी बुनियाद रखी गई थी और जो कारकुन जो तहरीक इंसाफ के साथ चले थे, आज वो बहुत पीछे जा चुके हैं, और बहुत सारे उसके जो लीडर हैं बशमूल फौजिया कसूरी जो हैं वो आज जो है वो खुलेआम ये बात जो करने पे मजबूर हो गए हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में कारकुन जो हैं वो उनकी जो सोच थी वो पीछे आ गई है, और ये जो लोग हैं भानमती का कुंबा जो इकट्ठा हो रहा है, जो मफादात की पॉलिटिक्स करने वाला है, खान साहब आज उनमें घिर गए हैं और वो जो हैं वो हावी होते नज़र आ रहे हैं। मैं समझता हूँ, मैं खान साहब की जब ये आमिर लियाकत जो हैं, देखिए आमिर लियाकत साहब को जो पार्टी में जब लिया गया तो पार्टी के अंदर भी एक जो है वो इसको देखा गया और इस पर तनकीद हुई, और खान साहब ने जब प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये कहा कि मैं जो है मुझे मैं इन्होंने लियाकत आमिर लियाकत ने जो कुछ कहा मेरे मुतल्लिक कहा, जो कुछ कहा मैं उसको माफ़ करता हूँ, मैं एक बड़े नज़रिए के लिए आगे चलना चाहता हूँ। बात यह है कि हमारे पास एक बहुत बड़ी एक चीज़ सियासतदानों के पास है कि जब भी कोई हालात आते हैं बड़े आराम से वो उसकी कोई ना कोई तौजीह पेश कर देते हैं। बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि मकसद इक्तदार है। आज उनको पता है कि मैं जो ये लोग हैं ये मेरी ताकत बने, और आगे अब मैं बहुत करीब हूँ अपनी मंजिल के,
आप फौजिया कसूरी मेरे लिए कोई MNAs या MPAs नहीं लेके आई हैं, ऑर्गेनाइजेशन उन्होंने की, उन्होंने फंडिंग में सहूलतें दी, लेकिन MNA MPAs शाह महमूद कुरैशी लेके आ रहे हैं, जहांगीर तरीन लेके आ रहे हैं, अलीम खान लेके आ रहे हैं, ये जो साबक गवर्नर जो सेंटर बने हैं वो लेके आ रहे हैं। तो इमरान खान जो हैं वो उनकी तरफ जाएंगे, वो उन कारकुनों की इस वक्त नहीं सुन सकते। तो इसलिए मैं ये समझता हूँ कि बीइंग सियासी लीडर जो हैं, पॉलिटिकल पार्टी जो है, जो पाकिस्तान, क्योंकि मैंने ये बात बड़े शुरू में कह दी, क्योंकि नज़रियाती सियासत का तो है ही नहीं ना। देखिए अगर नज़रियाती सियासत की बात की जाए तो कभी मतलब पाकिस्तान में सियासत राइट और लेफ्ट की थी, आज लेफ्ट राइटिस्ट है, राइटिस्ट लेफ्टिस्ट है, बिल्कुल, और दोनों को पता ही नहीं कि हम हैं क्या, है क्या। तो इसलिए आज तो सियासत जो है वो यही है। मलिक साहब एक दफा फिर ब्रेक पे जाएंगे, ब्रेक के बाद वापस आते हैं और फिर दोबारा बातचीत करेंगे। नाज़रीन हमारे साथ रहिएगा, ब्रेक के बाद बैरिस्टर रफीक मलिक के साथ दोबारा बातचीत का सिलसिला शुरू करेंगे। शुक्रिया नाज़रीन, बहुत शुक्रिया आप हमारे साथ रहे एक मरतबा फिर, बैरिस्टर अतीक मलिक के साथ। बैरिस्टर साहब, आपने ये जिक्र किया एक नई पार्टी का, बलूचिस्तान अवामी पार्टी, जो नए वज़ीर आला हैं वो भी हैं, कुछ मिनिस्टर्स जो हैं फेडरल गवर्नमेंट के वो छोड़ के गए हैं बलूचिस्तान के, कुछ सेनेटर्स जो हैं वो शामिल हुए हैं। तो आप क्या ये समझते हैं कि ये जो पार्टी है ये सिर्फ इलाकाई बेस पे, क्योंकि नाम जो है बलूचिस्तान तो वो कौमी सतह पे नहीं आएंगे, लेकिन आप क्या समझते हैं कि ये क्या बलूचिस्तान की जो सियासत है इस पे असरअंदाज फ्यूचर में असरअंदाज होंगे? देखिए जहाँ तक बलूचिस्तान की सियासत का ताल्लुक है, उसकी केमिस्ट्री एक अपनी है और वो बेस करती है कबाइल पे, मुकामी जो हैं वो बासर सरदारों की जो है वो पसंद नापसंद पे जी। वहाँ पे सियासी सोच जो है वो अभी उस तरह से पुख्ता नहीं हो पाई या उस तरह से वो ग्रो नहीं कर पाई जिस तरह से पंजाब में या KPK वगैरह में जो है वो लोग उस आज़ादाना माहौल में सोचते हैं एज़ कम्पेयर टू बलूचिस्तान। बलूचिस्तान के अंदर जितनी भी सियासी पार्टियाँ हैं वो आज तक जो है वो अपना कौमी रोल प्ले नहीं कर पाई, उसकी बुनियादी वजह यही है। अब जो मारूजी हालात या जो अभी हमारे जो सेनेट के इलेक्शन से पहले के हालात बलूचिस्तान में सामने आए, अगर उनको देखा जाए कि कोई ऐसी मुनज़्ज़म, देखें चीफ मिनिस्टर की तब्दीली हुई, बहुत बड़ा वाकया था पाकिस्तान की तारीख के अंदर कि नो कॉन्फिडेंस रेजोल्यूशन पास हुई और चीफ मिनिस्टर को घर जाना पड़ा, और फिर उनके बाद एक चीफ मिनिस्टर आए, फिर उसके बाद सेनेट के इलेक्शन हुए और सेनेट के इलेक्शन में बिल्कुल गैर सियासी अंदाज में जो है वो सेनेटर मुंतखब हुए, सेनेट चेयरमैन में बिल्कुल गैर सियासी जो लोग हैं वो अपने उस मनसब पर चले गए। बज़ाहिर तो इतनी बड़ी पार्टीज उनके साथ या उनकी अपनी जाती कोई फोर्सेस नहीं है, तो कोई तो है जो इस मुनज़्ज़म तरीके से ये सारा कुछ कर रहा है। अब वो कौन कर रहा है? अगर तो वो सियासी जमात है तो सियासी जमात को तो सामने आने में कभी हिचकिचाहट नहीं होती, क्योंकि वो तो क्रेडिट लेते हैं भरपूर कि हमने ये किया है और हम इसको लेके आगे बढ़ रहे हैं। और अगर वो नहीं है तो इसका मतलब यह है कि फिर कोई ना कोई ऐसी ताकत तो मौजूद है कि जो इस चीज़ को जो है वो आगे प्रमोट कर रही है और उनको सपोर्ट कर रही है और उन सारे लोगों को एक प्लेटफॉर्म पे जो है वो जमा कर रही है और वो एक ख़ास एजेंडे की तरफ और एक ख़ास लाइन की तरफ जा रहे हैं। लिहाजा मैं ये समझता हूँ कि जो भी सियासी जमात बने या जो पुरानी जमातें हैं बलूचिस्तान में, अभी जो है उनको सियासी पाकिस्तान की सियासत के हवाले से
تو مجھے نہیں نظر آتا کہ ان کا کوئی وہ کوئی متاثر کر پائیں گی. البتہ وہ کسی شاید مخصوص گروپ کو جو ہے وہ ان کی سوچ کے مطابق یا ان کی ترجیحات کے مطابق جو ہے وہ چیزوں کو آگے لے آئیں. اچھا, ایک بڑا گمبھیر سا جو سلسلہ بنا ہے کشمیر میں, مقبوضہ کشمیر میں 20 سے زیادہ لوگوں کو شہید کر دیا گیا, ہزاروں لوگ زخمی ہو گئے. وہاں پہ ایک اسٹیٹ پولیس اسٹیٹ بنی ہوئی ہے, پوری ریاست, لیکن ہم بشمول پاکستان ایک مذمتی قرارداد, ہم اپنے جو پاناما کیس ہے اس پہ ہم زیادہ فوکس ہمارا ہے, لیکن اس پہ ہمارا فوکس نہیں ہے. ایک ہم نے 6 تاریخ کو ایک کشمیر ڈے منا لیا, بس دیٹس اٹ. اس کے بعد او آئی سی نے بھی کوئی ایسی چیز پیش نہیں کی, یو این او بھی خاموش بیٹھی ہے. اس کے علاوہ ہمارے ملک کے اندر جس کشمیر کمیٹی کی بات ہوتی ہے, جس میں نواب دادا نصر اللہ صاحب بھی تھے, کبھی کبھی ناصر چٹھا صاحب بھی تھے, اب مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں. مولانا فضل الرحمان صاحب نے اس دن مضحکہ خیز ایک بات کی, اور جب ان سے پوچھا گیا تو وہ ہنستے ہوئے اپنے مخصوص انداز میں تنزیہ طور پہ کہ کیا میں بھارت پہ حملہ کر دوں. آپ حملہ نہ کریں, آپ کا بجٹ ہے 5 کروڑ روپیہ, آپ ایک وفاقی وزیر کی مراعات حاصل کر رہے ہیں, آپ کو دفتر ملا ہوا ہے, آپ کو ایک کام دیا گیا ہے, آپ ہمیں یہ بتائیں کہ آپ نے کشمیر کمیٹی کے سربراہ کی حیثیت سے کیا کام کیا ہے, آپ کیا کہتے ہیں اس پہ؟ کشمیر کا مسئلہ جو ہے وہ اس کو بین الاقوامی سطح پہ اجاگر کرنا اور اس کو منطقی اس کا حل تلاش کرنا, میں سمجھتا ہوں یہ حکومت پاکستان کی ذمہ داری ہے. اس لیے ذمہ داری ہے کہ پاکستان کا ہمیشہ کشمیر کے حوالے سے ایک کلیم رہا ہے, اس کی روشنی میں کشمیریوں کے ساتھ انصاف کا تقاضا یہ ہے کہ آپ اس کشمیر کے مسئلے کو اپنی ٹاپ پرائیورٹیز میں رکھیں. بدقسمتی یہ ہے کہ ہماری حکومتی پرائیورٹیز میں کشمیر جو ہے وہ بہت نیچے جا چکا ہے, حالانکہ ہمارے پاس بہت زیادہ اخلاقی اور قانونی جواز موجود ہے. ہم تو صرف یہ کہتے ہیں کہ یو این او کے چارٹر کے تحت, اس کی ریزولوشن کے تحت جو پاس شدہ ریزولوشن ہے, کشمیریوں کو یہ حق دیا جائے کہ وہ اس بات کا فیصلہ کریں کہ وہ اپنا مستقبل کس کے ساتھ جوڑنا چاہتے ہیں, پاکستان کے ساتھ جوڑنا چاہتے ہیں یا ہندوستان کے ساتھ جوڑنا چاہتے ہیں. یہ ایک ریزولوشن ہے جو کہ آج 70 سال ہونے کو آئے حل نہیں ہوئی. اور اب بدقسمتی یہ ہے ہماری کہ بین الاقوامی سطح پر حالات نے ایسا پلٹا کھایا ہے کہ جو لوگ, جو قوتیں, جو سپر پاورز جو ہیں وہ اپنا کردار ادا کر سکتی ہیں اس کے حل کے لیے, ہم وہاں پہ لابنگ نہیں کر پائے, بلکہ الٹ اس کے ہوا کہ ہمارا جو اس میں ہم جو چیزیں ساتھ لے کے جانا چاہتے تھے اس کے برعکس ہو یہ رہا ہے کہ آج تحریک کے آزادی کشمیر جو ہے وہ اس کے گرد ایسا جو ہے وہ حصار بنایا جا رہا ہے جس پہ کہ جو ہے وہ اس کو دہشت گردی کی تحریک ثابت کرنے کے لیے جی. وہ ایک محاذ جو ہے وہ ایک بہت کامیابی کی طرف بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی حکومت کو اس میں کوئی پالیٹکس نہیں ہونی چاہیے. پہلی بات تو یہ,
और जब पॉलिटिक्स नहीं होगी तो फिर आप ये सोच सकेंगे कि कश्मीर के काज को आप आगे कैसे बढ़ा सकते हैं, और फिर आप इन कमेटीज़ की सरबराही अपनी आप जो है वो पॉलिटिक्स को अपनी पार्टी को ताकत के लिए इस्तेमाल नहीं करेंगे, बल्कि उन लोगों को इस पे इन ओहदों पे या इन जिम्मेदारियों पे आप खड़ा करेंगे जो कश्मीर कास के साथ मुखलस है, जो कश्मीर कास के लिए अपनी ज़िंदगी जिन्होंने वक्फ की है, जो कश्मीर कास के लिए आज भी तड़प रखते हैं अपनी जान के हवाले से, अपने माल के हवाले से। तो उन लोगों को जो है, देखें मौलाना फजलुर रहमान जो हैं, उनका कश्मीर के हवाले से किरदार जो है वो बनता नजर नहीं आता है, उनकी प्रायोरिटीज में ये चीज शामिल नहीं है। बिल्कुल बिल्कुल, बल्कि उसके बरअक्स जो है कश्मीर के हवाले से, उनकी लॉयल्टी के हवाले से कई दफा जो है वो उनके खानदान पे सवालिया निशान उठ चुके हैं। तो मैं ये समझता हूं कि कश्मीरी जो हैं, देखें आज ये जो एक नई लहर जो कश्मीर में आई है, इसमें कोई शक नहीं कि वो खालिस्तन दिस एजिटेशन ओरिजिनेटेड बाय द पीपल ऑफ कश्मीर एंड फ्रॉम द कश्मीर। जी बिल्कुल, कोई ऐसी यू कैंट से एनी लाइक इवन अ सिंगल पीस ऑफ एविडेंस यू कैन नॉट प्रूव दैट दे हैव सपोर्टेड बाय द अदर्स, नो नेवर। तो जब आपका इंटरनेशनल मीडिया जो है वो भी आप पे ये इल्ज़ाम नहीं लगा रहा कि आपने जो है ये किया है, आज तो जो है वो सब ये बात मान रहे हैं कि ये जो वेव आई है ये कश्मीर के अंदर से वेव उठी है, और कश्मीरी अपनी जद्दोजहद आज़ादी को आगे लेके बढ़ रहे हैं, अपनी तहरीक आज़ादी को आगे लेके बढ़ रहे हैं। तो आपको UNO में खड़े होके आज आपको बड़ी शिद्दत के साथ ये बात करनी पड़ेगी। 20 लोग, मासूम लोग, बिल्कुल, और फिर आप देखें कि बर्बरियत की इंतहा के जनाजे उठ रहे हैं और जनाजों पर आप जो है वो गोलियां बरसा रहे हैं, उनके हाथ में ना डंडे हैं ना कुछ है, आप पैलेट गन का इस्तेमाल करते हैं, लोगों के चेहरों को आप चलनी कर देते हैं, लोगों की आंखों की बेनाई आप छीन लेते हैं, लोगों को आप आपाहज और माजूर कर देते हैं। उन 1500 लोग जो हैं वो जो माजूर हुए हैं वो अगर मर जाते तो शायद वो सुकून पाते, आज वो जिस हालत में है वो मरने से वो ना मर पा रहे हैं ना जी पा रहे हैं। लेकिन ये देखिए ना, ये मैं यही बात करता हूँ कि OIC जो है या यूनाइटेड नेशंस जो हैं, इनका क्या किरदार है, क्या इनको नजर नहीं आ रहा? देखिए नजर, बात मैं फिर वही करूँगा, उनको नजर क्यों कर आएगा? देखिए आप किसी भी, आप मुसलमानों के हवाले से किसी जमात की बात करें, प्लेटफॉर्म की बात करें, या बैन अल-अक़वामी सतह पर करें, जब तक अगर भूख मेरी है मैं अपनी भूख को मिटाने के लिए अपनी तगोदो नहीं करूंगा, मैं उस पर मेरा अगर कोई हक छीन रहा है मैं अपने हक के हसूल के लिए आवाज़ बुलंद नहीं करूंगा, तो मेरे पड़ोसी का क्या मतलब है कि उसको क्या मैं दोष दूंगा कि अगर वो मेरे लिए बात नहीं करेगा? ठीक, मलिक साहब एक दफ़ा फिर ब्रेक पे जाएंगे, ब्रेक के बाद वापस आते हैं और फिर कुछ ओंटारियो की जो इलेक्शन है जून में होना है उस पर बातचीत करेंगे। नाज़रीन हमारे साथ रहिएगा, ब्रेक के बाद दोबारा अतीक मलिक साहब से बातचीत शुरू करेंगे। नाज़रीन बहुत शुक्रिया आप हमारे साथ रहे। मलिक साहब, ओंटारियो में इलेक्शन होने वाला है जून में, अप्रैल का महीना है, बहुत जल्दी कैंपेन भी शुरू होने वाली है, कैंपेन ऑलरेडी शुरू हो चुकी है लेकिन ऑफिशियली नहीं है। तो जो मौजूदा सूरत हाल है इसमें, क्योंकि देखें जी, मैं तो समझता हूँ कि जिस दिन वोटिंग होती है सारा मसला उस दिन का होता है, लेकिन अगर आज इलेक्शन हो तो आप क्या देख रहे हैं कि कौन सी पार्टी जो है वो हुकूमत करने जा रही है? ओंटारियो इलेक्शन के हवाले से मैं ये कहूँगा कि इस वक्त जो है, अगर तो आप पोल की बात करें या इंतखाबी कैंपेन जो है उसकी बात करें,
तो हमारे यहाँ तीन पार्टियाँ हैं, लिबरल जो कि इकतदार में है, पीसी जो है वो अपोजिशन मेन है, और तीसरी आपके पास जो है वो एनडीपी है। होता तो ये है कि ज़्यादातर हुकूमती जो पार्टी है आज तक जो यहाँ पे रवायत है वो फ्रंट फुट पे खेलती नज़र आती है, लेकिन इस इलेक्शन में महसूस ये होता है कि हुकूमती पार्टी डिफेंसिव है। उसकी कैंपेन आप देख लें कि उसकी कैंपेन में भी उसको जो है वो मुखालफ के ऊपर जो है वो तनकीद ज़्यादा है और अपनी बात कम है। दूसरे हवाले से अगर आप ये देख लें कि जो इंडिपेंडेंट सर्वे सामने आते हैं या पोल जो हैं उनकी बात करें तो उनमें भी पीसी पार्टी जो है वो बड़ी अक्सरियत से अभी आगे उसकी रेटिंग आ रही है। एनडीपी जो है वो एज यूजुअल वो तीसरे नंबर पे है। अभी जो है वो बड़ा इब्तदाई है, लेकिन अगर आप देखें कि इस वक्त क्या एक सिनेरियो क्या सामने नज़र आ रहा है, तो मैं ये समझता हूँ कि इस वक्त जो है वो लिबरल पार्टी जो हैं उनको बहुत सारे सवालात का सामना है, और उनमें से जो एक बड़ा इशू जो है सामने उभरता हुआ नज़र आ रहा है वो ये है कि कैथलीन विन की ज़ाती पसंद और नापसंद और उसकी अपनी पर्सनैलिटी के बायस जो है जो लेजिस्लेशन की गई एजुकेशन सेक्स एजुकेशन के हवाले से जी बिल्कुल, या आप एक जो है वो जेंडर नॉन जेंडर और पाकिस्तान जो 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 इसमें आपकी जो है फैमिली बेस जो है कि जिसमें ये खदशा पैदा हुआ कि एक आम आदमी जो है चूँकि एक डाइवर्स सोसाइटी है यहाँ पे, हर कम्युनिटी हर बस्ती है, हर कल्चर के लोग यहाँ पे हैं, हर रिलीजन के लोग यहाँ पे हैं, और मैंने ये नोट किया है कि वो अगर रिलीजन है तो कोई भी रिलीजन है, लेकिन जो रिलीजन पे फेथ करते हैं, जिनका बिलीफ है या जो अपनी एक मखसूस कल्चर पे बिलीव करते हैं, वो लोग जो हैं वो इस चीज़ पे अपसेट दिखाई देते हैं कि आप फैमिली का जो एक डेकोरम है आप उसको चैलेंज करने जा रहे हैं जी। अगर बच्चे हैं तो हमेशा उनको पेरेंट्स के हवाले से ये कहा जाता है कि वो पेरेंट्स की बात सुने, और पेरेंट्स का ये बुनियादी हक है कि वो अपने बच्चे के लिए ये डिसीजन ले सकें कि इसके बेस्ट इंटरेस्ट में क्या है, और ऑब्वियसली कभी भी जो है वो कानून से हट के जो है वो बच्चे के बेस्ट इंटरेस्ट को जो है वो पेरेंट्स चूज नहीं करते हैं। लेकिन लिबरल के हवाले से ये खदशा पैदा हो रहा है कि वो ऐसी लेजिस्लेशन करने जा रहे हैं, उनमें वो ऐसी चीज़ें करते हैं कि जहाँ पे वो ये आप बच्चे को आप जो है पेरेंट्स का रोल जो है ख़त्म करके आप स्टेट की तरफ जो है वो डायरेक्ट स्टेट की जो है वो और उसमें डोमेन में जो है आप लेकर जा रहे हैं, तो इस किस्म के बहुत बड़े उनको ये तनकीद है। लेकिन दूसरी तरफ लिबरल पार्टी के पास जो है वो ये चीज़ें जो उसने की कि वो कहते हैं जी कि देखें पीसी इतना अरसा हुकूमत में रही, इन्होंने कभी जो है वो एक आवरली वेज को जो है वो एक हाथ से आगे नहीं लेके गए, हमने जो है वो $15 तक इसको कर दिया। स्टूडेंट जो हैं उन जब वो फारग होते हैं तालीम से तो उन पे बहुत बड़ा एक डेट होता है, और हमने जो है वो उसमें उनको रिलीफ दिया, और हमने जो है वो जो दरमियाने दर्जे के लोग हैं उनको ये बर्सरी के सिलसिला में या जो ना जो नॉन रिफंडेबल जो लोन है उसकी जो है वो रेशो बढ़ा दी। हमने जो है वो पॉलिटिकली सॉरी हेल्थ के हवाले से जो है वो 22 इयर्स ओल्ड तक की एज जो है या शायद उससे भी ज़्यादा जो है वो बच्चों के लिए प्रेस्क्रिप्शन फ्री हम कर रहे हैं, डे केयर हम कर रहे हैं। तो ये ऐसी चीज़ें हैं कि वो कहते हैं जी कि ये हमने हमारे जो है वो ये एक अच्छे काम है या हमने ये किया है, वोटर जो है वो हमें इन चीज़ों के ऊपर हमें रिटर्न करेगा। लेकिन जो उनके नाकिद हैं
पीसी पार्टी जो है वो बड़ा एक सॉलिड और उनके पास भी एक बहुत स्ट्रांग आर्गुमेंट मौजूद है कि आपने ये जो काम किए हैं ये काम आपके जो है वो मैलाफाइड इंटेंशन प्रूव इसलिए करते हैं कि आपने अपनी स्टडीज़ की बेस पे आपके पास जो वसाइल हैं उनको सामने रख के आपने इनको नहीं किया, बल्कि आपने इलेक्शन के करीब आके जब आपने देखा कि आप लूज़ कर रहे हैं तो आपने एक आदमी को बहकाने के लिए, उसको मिसलीड करने के लिए इन प्रोजेक्ट्स का, इन चीज़ों का आपने जो है वो ऐलान कर दिया। जबकि हकीकत ये है कि अगर आप, पहली बात तो ये है कि आप ऐसा करेंगे नहीं आइंदा, अगर आएंगे जो चीज़ें आपने की हैं वो वापस करेंगे, और अगर नहीं करेंगे तो टैक्स पेयर पे आप मजीद बोझ डालेंगे, डेफिसिट पे चला जाएगा ना बजट, ठीक है ना। जी जी तो जाहिर है कि आपको वसाइल चाहिए और उसके लिए आप जो है वो नई जो हुकूमत होगी उस पर बोझ होगा और टैक्स पेयर पे जो है वो इनडायरेक्ट बोझ आएगा, तो लिहाजा हम आपकी इन चीज़ों को रद्द करते हैं। तो ये एक जो है वो चीज़ जो है वो दूसरी तीसरी जानिब जो है वो नेशनल डेमोक्रेटिक पार्टी जो NDP है वो हमेशा उसने जो है वो एक किरदार अपना किया है। लेकिन अब इस सिचुएशन में जो भी सिचुएशन है शायद उसकी जो लीडरशिप है उसके हवाले से भी वो देखते हैं चीज़ों को, तो वो अपनी जो है वो जगह जो है या अपनी पोजीशन को इस तरह का आगे नहीं बढ़ाते नज़र आ रहे हैं, और आज भी वो एक प्रेशर ग्रुप की सूरत में नज़र आ रहे हैं, और आज फिर वो जो है वो उनका का वर्कर ये सोचने पे, उनका वोटर ये सोच रहा है कि शायद मेरा वोट जो है वो कहीं पीसी को आगे ना ले आए, या शायद मतलब कि मेरे जो है वो फैसले से जो है वो जो दूसरे कदामत पसंद है वो आगे ना आ जाए। तो ये चीज़ें जो हैं अभी चल रही हैं, लेकिन ये तो एक इन ब्रॉडर कॉन्टेक्स्ट की बात है। मैं यहाँ पर थोड़ा सा अपनी कम्युनिटी के हवाले से थोड़ी सा चीज़ों जी को ज़रूर टच करना जी चाहूँगा जी कि देखें, हमेशा जो है हम ये कहते हैं कि हमारी कम्युनिटी को जो है वो एक अपना रोल प्ले करना चाहिए, और मैं भी इस बात का सपोर्टर हूँ, और मैं हर जगह पे ये कहता हूँ कि कम्युनिटी को आगे बढ़ के जो है वो इस सिस्टम में मेन स्ट्रीम की पॉलिटिक्स जो है वो उसमें इन्वॉल्व होना चाहिए, उसमें अपना रोल प्ले करना चाहिए। आपकी एक हैसियत है, आपके वोट की एक स्ट्रेंथ है, उसको आप तस्लीम करें, उसको अदराक करें, और उसका नतीजा हमने देखा कि आज जो है वो, पहले भी हमारे बहुत सारे MP MNA जो हैं वो फेडरल में और प्रोविंस में आए, और आज भी जो है वो मोटिवेट नज़र आते हैं। आज हमारे साथ पास बहुत ज़्यादा चेहरे जो हैं नुमाया आ रहे हैं, हमारे पास ब्रैम्पटन में सफदर भाई हमारे आ रहे हैं, पिकरिंग में जो हैं वो दानियाल दानियाल जो हैं वो कामयाब हुए हैं, इसी तरह से मिसिसागा में, और फिर जो मिसिसागा में जो है वो सिर्फ लिबरल के नहीं बल्कि पीसी की तरफ से जो है वो हमें हमारी कम्युनिटी से लोग जो है वो आगे नज़र आते हैं। लेकिन थोड़ा सा मैं यहाँ पे एक चीज़ कहना चाहूँगा कि इस बात का आप ख्याल रखें कि अगर जब आप कहते हैं कि हम कम्युनिटी को हम रिप्रेजेंट करते हैं तो फिर आपकी ये रिप्रेजेंटेशन नज़र आनी चाहिए। मैं इस बात को नहीं कहता कि आप किस पार्टी के साथ हैं, अगर आप लिबरल के साथ हैं तो बड़ी अच्छी बात है, आप पीसी के साथ हैं तो बड़ी अच्छी बात है, लेकिन अगर आप मेरे पास आएंगे और मुझे ये कहेंगे कि मैं आपका नुमाइंदा हूँ, मैं इस कम्युनिटी को रिप्रेजेंट करूँगा, तो फिर मैं आपसे ये हक रखता हूँ, ये कहूँ कि अगर आप मुझे रिप्रेजेंट करने जा रहे हैं तो मेरे कुछ मसाइल हैं, मेरे मसाइल का कभी मैंने ये आवाज़ नहीं सुनी कि आपने अपनी लीडरशिप को ये बात कही हो। मुझे पता है कि आज अगर मैं अपने किसी बहन या भाई को जो है वो पाकिस्तान में स्पॉन्सर के लिए कहता हूँ तो मुझे मेरे भाई भाई को जो है वो वीज़ा नहीं मिलता है, मेरा कोई बच्चा, मेरा कोई भतीजा, मेरी कोई बहन को यहाँ पढ़ने के लिए आती है तो उसको वीज़ा नहीं दिया जाता है। आज जो है वो एक इम्तियाजी सलूक किया जा रहा है पाकिस्तानियों के साथ पाकिस्तान के अंदर कनाडा के हवाले से, जबकि मैं ये देखता हूँ कि हमारे हमसाया ममालिक में पॉलिसी जो है वो इमिग्रेशन की बिल्कुल मुख्तलिफ है। बिल्कुल तो मैं ये समझता हूँ, न सिर्फ ये, और फिर मैं ये भी समझता हूँ कि जो भी हमारी जो यहाँ पे जॉब्स हैं, हमारी जो पोस्टिंग्स हैं, इनमें भी
हमें जो है वो कोई पाकिस्तानी कम्युनिटी के हवाले से जो है वो कोई से नज़र नहीं सुनाई नहीं देती कि आज देखें नो डाउट कि हमारा जो कनाडा का जस्टिस सिस्टम है पॉलिटिकल सिस्टम है वो बेस करता है बिल्कुल न्यूट्रलिटी पे, लेकिन बात यह है कि उसको इम्प्लीमेंट करने वाले इंसान हैं जी, और इंसान की फितरत है कि वो अपनी पसंद नापसंद के अंसर को शामिल करता है उसमें। अगर जो है वो ये एक चीज़ हकीकत है तो फिर आप मान लें कि हमारी जो है वो उस तरह से रिप्रेजेंटेशन जो है वो जॉब्स में ना तो प्रोविंशियल सतह पे है और ना गवर्नमेंट सतह पे है। बिल्कुल सही बात है। तो मैं ये समझता हूँ कि इस हवाले से इन लोगों को जो है वो कोई बात करनी चाहिए और हमें नज़र आना चाहिए कि आप इस पर बात करते हैं, लेकिन मैं जो है मायूस हुआ हूँ कि इस तरह से हमारे जो लीडर हैं वो उस तरह से बात नहीं करते, बल्कि वो भी अपने ज़ाती जो है वो अपनी उसको कायम रखने के लिए लीडरशिप को खुश करने में लगे रहते हैं, ना अपने वो कल्चर के हवाले से कोई बात करते हैं और ना ही जो है वो हमारे इन मसाइल को उजागर करते हैं। और फिर दूसरी बात, हालिया जो कैंपेन हुई मिसिसागा में हिफ्सा मूसा और मियां इमरान के दरमियान, जी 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 जी, मैं जाते हुए उस पर भी जरूर कमेंट करूंगा जी जी कि देखिए मलिक साहब, हम अपना मुल्क छोड़ कर आए जी जी, इसमें कोई शक नहीं कि तमाम अफराद जो हैं वो दिन रात जो है वो मेहनत करते हैं, वो इस ना सिर्फ कनाडा की इकॉनमी को प्रमोट करते हैं बल्कि अपने जो है वो फैमिली को अपनी कम्युनिटी को यहाँ भी सपोर्ट किए हुए हैं और अपने बैक होम में भी सपोर्ट किए हुए हैं। आज अगर हम इतनी मेहनत के बाद आप इस काबिल हुए हैं कि आप एक मेन स्ट्रीम में जाके अपनी कम्युनिटी की बात कर सकें, तो फिर आपको ये हक नहीं है या हमें ये हक नहीं है कि हम किसी के एक कंधे पे अपना पांव रख कर आगे बढ़ने की कोशिश करें। और अफसोस की बात यह है कि हमें ये चीज़ें नज़र आई हैं और हम ये समझते हैं कि कनाडा में रहते हुए हमें जो है अपनी पॉलिटिक्स का अंदाज़ कैनेडियन पॉलिटिक्स लेना चाहिए, ना कि लाहौरी स्टाइल में हमें आगे बढ़ना है। शफाफियत से होना चाहिए, शफाफियत से होना चाहिए और एक दूसरे का इज्जत एहतराम जो है वो हमारे सामने रहना चाहिए। मलिक साहब बहुत शुक्रिया, प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो गया है, बहुत अच्छा तजिया आपने पेश किया, इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी, फिर बातचीत करेंगे। नाज़रीन बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ रहे, आपकी मोहब्बतों और दुआओं के साथ लियाकत नवाज़ मलिक इजाज़त चाहता है। अल्लाह ताला हम सब का आपका हामी व नासिर। पाकिस्तान जिंदाबाद, कनाडा पाइंदाबाद।